हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप बहुत अच्छे होंगे। मैं डॉक्टर शकील अख्तर, सीनियर होम्योपैथ। आजकल मौसम चेंज हो रहा है। दिन में गर्मी और रात में ठंड हो जाती है। वायरल इन्फेक्शन चल रहा है। छींकें आती हैं, ज़ुकाम हो जाता है और बुखार हो जाता है। सारा बदन टूटता है, बदन में पेन हो जाता है, हेडेक हो जाता है। तो इसके लिए होम्योपैथी में बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट है। देखिए, अगर गले में तकलीफ़ है और छींकें आ रही हैं, छींकों के साथ में नाक बहती है, तेज़ बुखार है, ठंडे पानी की प्यास लगती है, तो एकोनाइट 30 CH पोटेंसी की दो दो बूंदें दिन में 3-4 बार आप लें। अगर सीने में बलगम बोल रहा है या गले में बलगम की खिचखिच हो रही है, तेज़ बुखार है, तेज़ प्यास लगती है, पानी पेशेंट जो है वो पानी बहुत देर में ज़्यादा क्वांटिटी में पीता है, तो ब्राइन या एल्बा 30 CH पोटेंसी की दो दो बूंदें दिन में 3-4 बार लें। अगर छींकें आ रही हैं, नाक बह रही है, आंखों से पानी आ रहा है, बहुत ज़्यादा छींकें हैं, बदन टूट रहा है, फीवर है, ऐसा लगता है जैसे हड्डियां टूट रही हैं पेन के मारे, तो इतना पेन होता है बॉडी में कि हड्डी तोड़ बुखार जिसको कहते हैं, उसमें यूपेटोरियम पर्फ 30 पोटेंसी की दो दो बूंदें दिन में 3-4 बार लें। अगर ठंड के साथ में सर्दी के साथ तेज़ बुखार आता है, बदन टूटता है, बदन में बहुत ज़्यादा पेन होता है, हेडेक होता है, पेशेंट को नींद आती है और सुस्ती रहती है बदन में, डलनेस, डिजीनेस, ड्राउजीनेस, तो प्यास होती नहीं है, पेशेंट को प्यास नहीं लगती है, इस कंडीशन में जेलसीमियम 30 पोटेंसी की दो दो बूंदें दिन में 3-4 बार ली जाए। एक मेडिसिन है फेरमफॉस, ये बायोकेमिक की 12 मेडिसिन में से एक मेडिसिन है। फेरमफॉस 12 साल्ट जो बायोकेमिक के हैं उनमें एक साल्ट है। फेरमफॉस 6x की 4-4 गोलियां दिन में 4 बार ली जाए, मुंह में डाल के चूस लीजिए। फेरमफॉस जो है वो स्पेशली फीवर के लिए है, ये तेज़ बुखार को हल्का कर देती है। दोस्तों, अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। शुक्रिया बहुत बहुत।